नजर पकाइबा द्वितीय खबर रही कफ सिरप को नहीं सर्वदा चर्चा एवं वर्तमान समय आम देखुचे युवपीढ़ी कफ सिरप को निशा भाव में व्यवहार करुँच तेणु अतीत विभिन्न समय कफ सिरप जबत करा विक्रेता केतेबेले गिरफ होती केतेबेले क्रेता धरा पड़ुंट यही क्रम में बलांगीर में एक बड़ रैकेटर बास्ना आसूची बड़ रैकेटर कथा सामना को आसूची कारण कफ सिरप रैकेट मामलें 37 जन को गिरफ कर एक बड़ गिरफ्तारी कहले भूल हेब ना पूरा घटनाक्रम कौन कफ सिरप आसूला क्योंठू केमिति बिक्री होता रैकेट केमिति कार्य करुला जानिबा चंद्रभानु मोलोड़ा आम सहित अच्छा चंद्रभानु ये घटनाक्रम पूरा वर्णना करंतु किभली भाव में पुलिस सूचना पाइला एवं वर्तमान कौन सबु पदक्षेप निया जाई पारे। बलांगीर जिला पुलिस रो आंग्री अंदाज को नहीं एक्शन अंदाज को नहीं एवं सारा राज्य रे चर्चा ये छोटो मोटो नुहे एक बड़ धरणर कफ सिरप रैकेट को धरी राज्य एवं राज्य बाहर जो माने अच्छी से गिरफ कर सबुठारु बड़ कथा हूँ जो बड़ अकाउंट अच्छी जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन रही 2 कोटी टंका कंपनी फ्रीज करिछि एवं पूर्व आपण जानिथिबे जे केवल किछि कफ सिरप जबत करी पुलिस प्रेस मीट करे एवं अभियुक्त जो माने विक्रेता अछंदी जो माने क्रेता अछंदी सेमान को कोर्ट चालान करिथाय किंतु सेमाने आईन रो गळा बाट दे पुणी जमीन रे आसी सेमानकर साम्राज्य पुणी विस्तार करंती आड्डा बदली जाए स्थान बदली जाए ठिकाना बदली जाए किंतु सहर को कफ सिरप आसे कफ सिरप जो निषिद्ध कफ सिरप कथा कह जाउची एस्कप कफ सिरप जोटा निषिद्ध कर सारी राज्य और केंद्र सरकार ताकू बाजार को आनी कम दर में युवपीढ़ी को निशा करवार ये गोटे नुआ फंडा कहले भूल हम ना किंतु एथिरे सबुठारु बड़ कथा होची ये जो नेटवर्क रही बुढ़ियाणी जाल भली छंदी हो रही किए विक्रेता किए क्रेता किए स्लीपर सेल किए डंपिंग यार्ड रे काम करुची किए सुपर स्टॉकिस्ट ये तमाम घटना को जानिबा पई पुलिस को प्राय मासे धरी कसरत करने को पड़ता ये बलांगीर आरंभ करी कलिकता जाए लंबी कलिकता रे जो रही डेफोडिल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी से कंपनी ट्रांजैक्शन रु सब काम होइतिबार पुलिस आपाततः जानी एवं तांको निर्देशक को मध्य स्कैनर रे वर्तमान रखी ये घटना रे वर्तमान सुधा पुलिस 37 जन को गिरफ्त करिछि सेमानक देशी बंदूक किछि मारणास्त्र एवं 4टी 4 व्हीलर जबत कर सबुठारु बड़ कथा है बलांगीर ठार आरंभ करी बरगढ़ संबलपुर कलाहांडी नुआपड़ा ये तमाम दिग को बलांगीर रु परिचालना होउतला सबुठारु बड़ कथा 37 जनकर संपृक्ति कोन थिला 37 जनकर संपृक्ति कोन थिला कफ सिरप आनिबारु बिक्री करबा पर्यंत देखो सबुठारु बड़ कथा है कटक रु जो धरा पड़चंदी तोफान बढ़ई सी होउचंदी यार मुखिया बोली पुलिस जहाँ सूचना दौची तांकर गोदाम रो 45 पेटी जबत करछि एबे वर्तमान एवं ता पूर्वरु मध्य किछि 4 व्हीलर थिबा सामान जबत करछि आहुरी तांकर जो अछि नेटवर्क से नेटवर्क को नहीं पुलिस तदंत आरंभ करछि बड़ कथा होछि जे कटक रु जेतेबेले आसुछि तमाम रास्ता देकी जेतेबेले आसुछि केउठी मध्य पुलिस केमती खबर पाई पारने आउ कटक भुवनेश्वर कमिशनरेट पुलिस पाखरे केमती सूचना रहू ना केवल पश्चिम ओडिशा ना पूरा राज्य ये निशाग्रस्त होकर रही निशा कबल कबलित होती ये दिगरे मध्य पुलिस तदंत आरंभ कर ये बासना केतेबेले आसिला जेतेबेले यार पूर्वतन बलांगीर पूर्वतन एसपी जे थिले हिमांशु लाल गोटे ट्वीट करथिले जे पश्चिम ओडिशा हुए तो पंजाब भली गोटे निशाग्रस्त जगह हो पारे बा हब हो पारे बोली याकू आधार करी ए ट्वीट को आधार करी पुलिस काम आरंभ करथिला एवं जेतेबेले विक्रेता ठार आरंभ करथिला कोठी सेमानकर डंपिंग यार्ड रही कोठी सेमानकर ओल्हा जाउची एवं यार नेटवर्क को पर्यंत जाइची ताकू पीछा करी जेतेबेले पुलिस गला कटक ठारे पहुंचीतिला एवं कटक रु जेतेबेले पचरा उचरा आरंभ करथिला गोटी गोटी करी से तूफान बढ़ई कहिथिले जे तांकर किए किए कंज्यूमर अच्छा किए किए सेलर अच्छा या भितर मुझे कही रखे स्लीपर सेल अच्छा सुपर स्टॉकिस्ट अच्छा स्टॉकिस्ट अच्छा एवं रिटेलर अच्छा माने आपण भावी नियंतु गोटे नियमित गोटे जो व्यवसाय जमती करा जाए व्यवसाय जो भली व्यवस्था थाए यही व्यवस्थाटी एठी मध्य अछि केवल फरक ये बेआईन कफ सिरप को ये करने नेटवर्क रे करने गोटे रीतिमत काम चलीथिला याकू धराशायी करछि पुलिस किंतु कहा जाई परिबो जे ये जेहेतु राज्य बाहर चालान होतुला बा परिचालना होतुला याकू न रोकिबा जाए कफ सिरप रो रैकेट
हुए तो ठिकाना बदलिबो लोक बदलिबे किंतु से निशा करुवा व्यक्ति माने बदलिबे नहीं बा जो माने काम अच्छा से बदलिबे नहीं पुलिस रो सबुठार बड़ चैलेंज होची बिल्कुल चंद्रभानु जो बिल्कुल युवक चंद्रभानु गोष्ठी एक माने कथा कह पारे तो नुआ कथा नुहे अतीत में आम देखीचे विभिन्न जगार बलांगीर में कफ सिरप जबत होईची एवं एभली घटना बारंबार घटी चली बर्तमान एते बड़ पदक्षेप बा कार्यानुष्ठान निया जायछि 27 जन को गिरफ करा जायछि यारि भितरे नजर रहिबो परवर्ती पदक्षेप कोन पुलिस नउछि पूरा रैकेट को पर्दाफाश करबा केते दूर संभव होउछि एवं वास्तव में एहा परे कफ सिरप चालान बा बिक्री एभली अनैतिक भाव में बंद हेबो कि ता उपरे मध्य नजर तेबे दर्शक बंधु एठी